الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الا ادلكم على ما ينجيكم من عدوكم ويضر لكم ارزاقكم تدعون الله في ليلكم ونهاركم فان الدعاء سلاح المؤمن وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الدعاء ينزل مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دوستو بزرگوں اور بھائیو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہم بندوں کو جو چیز اللہ کی طرف سے ملی ہے وہ دعا ہے. دنیا والے اپنوں کو دیتے ہیں اور دشمنوں کو محروم کرتے ہیں. کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو اپنی پارٹی والوں کو تو دیتے ہیں, نوازتے ہیں, عہدے بھی, مال بھی, اور دوسری جو پارٹیاں ہوتی ہیں ان کو دینا تو دور کی بات ہے, ان کے پاس جو چیزیں ہیں اسے بھی چھیننا چاہتے ہیں. لیکن اللہ کا عجیب معاملہ ہے, اللہ اپنوں کو بھی دیتے ہیں, پرایوں کو بھی دیتے ہیں, دشمنوں کو بھی دیتے ہیں. جو اللہ کی زمین پر اللہ کے غیر کا سجدہ کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی مال دے رہے ہیں, اللہ ان کو بھی صحت دے رہے ہیں, اولاد دے رہے ہیں, دنیا کی ہر نعمت ان کو بھی اللہ دے رہے ہیں, اگرچہ کہ وہ اللہ کے باغی ہیں, اللہ کے دشمن ہیں, اللہ کے نافرمان ہیں, باغی ہیں. تو اللہ کریم ہے, اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو بھی دیتے ہیں, دشمنوں کو بھی دیتے ہیں. ایک فرق انسانوں میں اور اللہ میں یہ ہے. دوسرا فرق یہ ہے کہ دنیا والے مانگنے والوں سے ناراض ہوتے ہیں, جو مانگتا ہے اسے خوش نہیں ہوتے, کہتے ہیں دب دیکھو مانگتا رہتا ہے. بلکہ ہم سب کا یہ تجربہ ہے کہ ماں باپ سے اگر اولاد بھی بار بار مانگتی ہے تو ماں باپ بھی ناراض ہوتے ہیں کہ صاحب جب دیکھو مانگتا رہتا ہے. حالانکہ اولاد پر ماں باپ سے بڑھ کر کوئی شفیق نہیں ہوتا ہے, ہمدرد نہیں ہوتا ہے, لیکن ماں باپ کو بھی بار بار مانگنا اچھا نہیں لگتا ہے. یہ انسانوں کا حال ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا عجیب معاملہ ہے, اللہ تعالیٰ مانگنے سے خوش ہوتے ہیں. بندہ جتنا مانگتا ہے جتنا مانگتا ہے اللہ کہتے ہیں کہ دیکھو میرا بندہ مجھے رب سمجھتا ہے, خالق و مالک سمجھتا ہے, داتا اور کریم سمجھتا ہے, اور سب سے ہٹ کر, سب سے مایوس ہو کر اور سب سے نا امید ہو کر میرے در پر آیا ہے, لہذا میں نہ دوں تو کون دے گا. تو اللہ مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں اور نہ مانگنے والوں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. من لم یسأل اللہ یغضب علیہ, فرمایا کہ جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے اللہ اس سے ناراض ہوتے ہیں. من فتحت له ابواب الدعاء فتحت له ابواب الرحمہ, جس کے لیے دعاؤں کے دروازے کھل گئے, فرمایا اس کے لیے رحمت کے دروازے کھل گئے.
एक है दुआ के कलिमात का जबान पे जारी होना, ये भी मतलूब है, लेकिन ये दुआ का लिबास है, दुआ का जिस्म है, दुआ का कालब है, दुआ की जो रूह है, दुआ की जो हकीकत है, वो आदमी दिल से अपनी रूह के जरिए से अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर, बिलबिला कर, आहोजारी के साथ, इस्तराब की कैफियत के साथ मांगे। फरमाते ये है हकीकत दुआ, ये है दुआ की रूह जिस पर अल्लाह की तरफ से रहमत के दरवाजे खुलते हैं। और अल्लाह ताला मांगने वालों को महरूम नहीं करते। हदीस में आता है कि इन्नल्लाह हय्युन करीमुन यस्तहयी मिन अब्दिही इदा रफअ यदैही अन यरुद्दहुमा सिफरा। अल्लाह ताला बड़े हया वाले हैं, बड़े करम वाले हैं। अल्लाह की सिफत हया, सिफात करम बहुत बड़ी है। फरमाए कि इन्नल्लाह यस्तहयी मिन अब्दिही इदा रफअ यदैही अन यरुद्दहुमा सिफरा। जब अल्लाह का बंदा अल्लाह से मांगने के लिए अपने दोनों हाथ अल्लाह के सामने दरबार में उठाता है तो अल्लाह को शर्म आती है कि इस मेरे बंदे के हाथों को कैसे खाली वाला लौटाऊं। खाली लौटाते हुए उसे शर्म आती है। इसलिए फरमाया अल्लाह से मांगने में कमी ना करो। दुनिया वालों से मांगने के लिए वक्त लेना पड़ता है, भाई फलां मिनिस्टर से मिलना है, कोई उसे ये दरख्वास्त पेश करनी है, वजीर से मिलना है, या किसी मालदार साहब के दरवाजे पर चंदा लेने के लिए जाना है, तो वक्त लेना पड़ता है। अगर वो वक्त देते हैं तो आदमी जाता है, वरना वक्त देकर भी बाद मतलब आदमी लौटा देता है, अभी वक्त नहीं है हमारे पास, हम मशगूल हैं। लेकिन अल्लाह से वक्त लेने की जरूरत नहीं है। अल्लाह का दरबार हर वक्त खुला हुआ है। जब चाहो तुम हाथ उठाकर अल्लाह के सामने कहो या रब। अल्लाह कहते हैं या अब्दी लब्बैक, या अब्दी लब्बैक, ऐ मेरे बंदे मैं हाजिर हूं, मांग क्या मांगता है, तेरी हर जरूरत को पूरा करने वाला मैं हूं। लिहाजा बंदो, दूसरा एक फर्क यह है कि इंसानों से मांगने में शर्म आती है, भाई कैसे मांगे, क्या बोलेगा, क्या समझेगा, पता नहीं देता कि नहीं देता है, आदमी को शर्म आती है, शर्म दामनगीर होती है, शर्म की वजह से आदमी खुलकर मांग भी नहीं सकता है। लेकिन अल्लाह से मांगने में शर्म नहीं है, अल्लाह से मांगने में बंदा फख्र महसूस करता है, इज्जत महसूस करता है। इसलिए हदीस में आया लैसा शैउन अकरमा अलल्लाह मिन अद्दुआ, लैसा शैउन अकरमा अलल्लाह मिन अद्दुआ। फरमाया अल्लाह के यहां दुआ से बढ़कर कीमती इज्जत वाली कोई चीज नहीं है। बंदा अल्लाह से मांगकर जलील होने के बजाय और इज्जत वाला हो जाता है और शराफत वाला हो जाता है, उसका मकाम और बढ़ता चला जाता है। इसलिए फरमाया अल्लाह से मांगो, तुम्हारे हर मसले का हल अल्लाह के हाथ में है। बहुत से लोग कहते हैं माना दुआ करने से क्या फायदा, दुआ से क्या होता है। इसलिए फरमाया जो आदमी ये सोचकर दुआ नहीं मांगता या मांगता है ये सोचकर पता नहीं क्या मांगे क्या फायदा होगा, फरमाया इन्नल्लाह ताला ला यकबलु दुआ मिन कल्बिन लाहिन गाफिल। ऐसे दिल से जो गाफिल भी है और लापरवाह भी है, इस तरह बंदा जो मांगता है अल्लाह उसकी दुआ कबूल नहीं करते। उद्उल्लाह वअंतुम मुकिनून बिल इजाबा। फरमाया अल्लाह से मांगो तो फरमाया यकीन के साथ मांगो, यकीन के साथ मांगो। अल्लाह के लिए कोई बात मुश्किल नहीं है, महाल नामुमकिन मुश्किल ये सब आप और मेरे लिए है। ये बात फरा के लिए मुश्किल है, मेरे लिए मुश्किल है, महाल है, मैं नहीं कर सकता, हुकूमत नहीं कर सकती। जैसे एक बीमारी कोरोना की है, सारे लोग आजीज हैं, हुकूमतें आजीज हैं, सुपर पावर ताकतें अमरीका और यूरोप के मुल्क सब आजीज हैं, और चाइना आजीज है, हमारा मुल्क आजीज है। फरमाते इसकी कोई दवाई आज तक जो है वो तहकीक नहीं की जा सकी, ये हमारे हाल है, इंसान आजीज है। अल्लाह फरमाते वल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा, तुम सब फकीर हो, तुम सब मोहताज हो, तुम सब जरूरत वाले हो, अल्लाह की जात गनी है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह के लिए कोई बात मुश्किल नहीं है।
इन्ना अल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर हैं। फआलुल लिमा युरीद, अल्लाह जो चाहते हैं जब चाहते हैं जैसे चाहते हैं जितना चाहते हैं अल्लाह कर देते हैं, अल्लाह के लिए कोई बात मुश्किल नहीं है। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्ना दुआ यन्फ़ु मिम्मा नज़ल व मिम्मा लम यन्ज़िल फअलैकुम इबादल्लाह बिद्दुआ। तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, फरमाया सुनो, दुआ एक ऐसी कीमती जौहर और कीमती माया है कि जो बला और मुसीबत आ चुकी है उसमें भी मांगो तो अल्लाह बला मुसीबत को टाल देते हैं, और जिस मुसीबत और बला का अंदेशा और खतरा है फरमाते उस सिलसिले में भी दुआ मांगो, अल्लाह दुआ कबूल कर लेते हैं, मुसीबत को टाल देते हैं। कोई मुसीबत आने वाली है, नजर आ रहा है कि ऐसा तूफान आने वाला है और ये सैलाब आने वाला है, जलजल आने वाला है, अल्लाह से कहो, ऐ अल्लाह हम तेरे आजीज बेकस लाचार बंदे हैं, ऐ अल्लाह हम बहुत ही कमजोर हैं, ऐ अल्लाह इस मुसीबत को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, ऐ अल्लाह इस वबा को इस बला को इस मुसीबत को हमसे दूर कर दे, हमसे उठा ले। अल्लाह ताला दुआ की बरकत से मुसीबतों को टाल देते हैं, मुसीबतों को खुदा ताला हटा देते हैं। इसलिए फरमाया कि दुआ का अहतमाम करो। अला अदुल्लकुम अला मा युंजीकुम मिन अदुविकुम व यदुर्रु लकुम अरज़ाकुकुम تدعون الله في ليلكم ونهاركم فإن الدعاء سلاح المؤمن। फरमाते हैं हजरत जाबिर रजी अल्लाह सहाबी रसूल हैं, उनसे ये रिवायत मरवी है, फरमाते हैं आपने फरमाया, सुनो बताओ तुमको मैं ऐसी चीज जो तुमको तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारी हिफाजत करें, तुम्हारी हिफाजत तुम्हारे दुश्मनों से करें, दुश्मन तुम्हारा बाल बीगा ना करें, दुश्मन का तुम पर कोई वार न चले, और जितनी तुम्हारी जरूरतें हैं रोटी कपड़ा मकान शादी सवारी बीमारी से सेहत, ये सब जिसका नाम रिस्क है ये सारी चीजें तुमको मिले, तो फरमाया क्या करो, तदउन अल्लाह फी लैलिकुम व नहारिकुम, रात का वक्त हो दिन का वक्त हो अपने परवरदिगार से मांगो, अपने अल्लाह से दुआ करो, तदउन अल्लाह फी लैलिकुम व नहारिकुम। फिर आगे क्या फरमाया, फइन्ना दुआ सिलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है। हथियार के माने यानी कि बंदूक है, गोली है, तलवार है, तोप है, यही नहीं, फरमाया हथियार के माने जो तुम्हारी जरूरत है दुआ से पूरी करो। जैसे जैसे एक कारीगर होता है, लोहार है, बढ़ई है, कारपेंटर है, और मुख्तलिफ पेशे के लोग होते हैं, उनके औजार और हथियार होते हैं जिससे अपना काम चलाते हैं, इस तरह दुआ तुम्हारी हर जरूरत के लिए एक औजार है, एक हथियार है। बीमार हो अल्लाह से सेहत मांगो, मकरूज हो कर्ज की अदायगी अल्लाह से मांगो, खौफ है दुश्मन का अमन के अल्लाह से मांगो, रोजी में परेशानी है रोजी की कारोबार की परेशानी है अल्लाह से मांगो, यकीन के साथ मांगो, अल्लाह तुम्हारे मसलों को हल करें। अल्लाह माफ फरमाए, जब दुआ की बात की जाती है तो बहुत से लोग कहते हैं माना दुआ दुआ क्या होता है, अरे दुआ मांगो, दुआ मांगने का सलीका हो, दुआ मांगने के शराइत पूरी करो, फिर देखो अल्लाह ताला कैसे मसले हल करते। सिर्फ मैं एक मिसाल दे के बात को खत्म करता हूं। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के पैगंबर 950 साल दावत देते हैं, 80-82 से लोग आगे नहीं बढ़ते हैं, ना हथियार है ना हुकूमत है ना ताकत है ना पावर है ना अक्सरियत है, चंद गिने चुने मुसलमान हैं। आखिर में क्या दुआ मांगी है, रब्बी इन्नी मगलूबन फंतसिर, बहुत छोटा सा जुमला है, सारी बात कह दी उसमें, क्या कहा, ऐ अल्लाह मैं दबाया गया हूं, ऐ अल्लाह मैं सताया गया हूं, ऐ अल्लाह मैं मजलूम हूं, ऐ अल्लाह मेरे पास ताकत नहीं है, मेरे पास कुव्वत नहीं है, मेरे पास हथियार नहीं है, ऐ अल्लाह मैं खाली हाथ हूं, बस तेरे सहारे पर हूं, ऐ अल्लाह मेरा इंतकाम ले ले, मेरा बदला तू ही ले ले। अल्लाह ने कहा ठीक है, अब तुम्हारी दुआ कबूल है, अब बनाओ कश्ती, करो सवार उन ईमान वालों को जो 80-82 तुम्हारे साथ हैं, हम लाते हैं तूफान, आसमानों से बारिश, जमीनों से बारिश, तन्नूर से बारिश, आसमान की चोटियों पर बारिश पहुंच रहा है, और सारे बेईमान को खुदा ने खत्म कर दिया, सिर्फ ईमान वाले दुनिया में बाकी रहे हैं। हम दुआएं ऐसे कबूल करते हैं,
परेशान ना होना, हमारे पास हुकूमत नहीं है, हमारे पास ताकत नहीं है, हमारे पास पावर नहीं है, हमारे पास जो है माल नहीं है, हमारे पास जो है ताकत नहीं है, परेशान ना होना, ये सब बात की चीजें हैं। सबसे बड़ी ताकत दुआ की ताकत है, सबसे बड़ा इनाम दुआ का इनाम है जो अल्लाह ने नबियों को अता फरमाया और हमारे नबी के सदक़े में अल्लाह ने हमें अता फरमाया। लिहाजा इज्तमाई दुआ इनफिरादी दुआ की तालीम के लिए है। इज्तमाई दुआ भी ठीक है लेकिन असल इनफिरादी दुआ है, जब दुआ आपका दिल लग रहा हो और दुआ मांगने का दिल में जज्बा पैदा हो, आप आराम से बैठकर आधा घंटा 15 मिनट 20 मिनट लौ लगाकर मांगिए, फिर देखिए खुदा क्या करता है, आपकी किस्मत खुदा ताला कैसे बदलता है। ला यरुद्दुल कदा इल्ला दुआ, हदीस में आता है अगर कजा व कदर को भी कोई चीज बदल सकती है तो वह दुआ बदल सकती है। दुआ में अल्लाह ने वो ताकत रखी है। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ताला हम सबको